असलकुमालिबा तीसरी जमात या चौथी जमात में इसमाही मेरठी की एक नज़म पड़ी थी उसके चंद बंद आपको सुनाता हूँ और यही जो है हम बात कर रहे हैं मैं जो दावत दे रहा हूँ अल्लाह और उसके रसूल की तरफ क़ुरान सुन्नत की तरफ उस छोटी सी उस नजम में उस वक्त अंदाजा लगाई है चौथी जमात में मैं था उन्नीस सौ तिरसठ या उन्नीस सौ की बात है ना जब ये पढ़ी थी नजम और जहन में कहीं ऐसा जैसे खोद दी गई हो इस तरह महफूज है अब बिना चंद शेर उसके ये हैं कि बनाया है चिड़ियों ने जो घोंसला तो एक एक का इकट्ठा किया कि उस घोंसला बनाना जब उन्होंने शुरू किया था कितने दिन के लगते होंगे उसमें ना मगर पहले उन्होंने एक दिन का लाके रखा वहां पर बनाया है चिड़ियों ने जो घोंसला तो एक दिन का इकट्ठा किया गया एक ही बार सूरज ना डूब मगर रफ्ता रफ्ता हुआ है कि दिन जब निकलता है तो सूरज निकलते ही ऐसा नहीं होता झट से अब सेंटर में आया और मगरिब में चला गया नहीं निकलता है रफ्ता रफ्ता हुफ होता है और फिर कहा कि लिखा लिखने वाले ने एक एक हरूफ हो ही कागज़ के कितने सर्फ कि जो बड़ी बड़ी किताबें हम देखते हैं कोई सौ पेज की है कोई सौ दो सौ पेज की है कोई पाँच सौ पेज की है उन्होंने सबसे पहले एक हरूफ लिखा था उसके बाद वो लिखते चले गए कितने कागज़ सर्फ हो गए ना आखिर का उसका शेर था कि अगर थोड़ा थोड़ा करो सुबह शाम बड़े से बड़ा काम हो वे तमाम कि अगर हम आहिस्ता आहिस्ता शुरू करें तो बड़े से बड़ा काम भी पूरा हो सकता है मैं जो अपने आप को और आपको दावत दे रहा हूं उस बड़े काम की तरफ दावत दे रहा हूं जो जिंदगी सुधारने का मुलक सुधारने का है मगर वो एकदम नहीं हो जाएगा मेरी जिंदगी जो आप जैसे जवानों की पच्चीस तीस साल की है उनसे बड़ों की पचास साठ साल की है मेरे जैसे उम्र की सत्तर पचहत्तर साल की है इतना लंबा अरसा गुजर गया इसमें ये एक दिन में सीधी नहीं होगी मगर अगर मैं नीयत कर लूँ मेरे रब के हाँ आ, आमालों का दारदार उस नीयत पर है अगर मैं नीयत कर लूँ की कि आज से मैं अपनी एक एक गलती जो है वो संवारा आज से मैं सीधी राह की तरफ एक एक हुरो एक एक कदम चलूँगा तो ये नीयत मेरे रब के यहाँ लिखी जाएगी ना आदीस के जखीरे में एक मुस्तरद रिवायत है कि एक शख्स थोड़ी देर पहले ही मान लाया था घंटा दो घंटा पहले कोई बात ई मान लाया थोड़ी देर में उसने सुना कि कहीं जहाज के लिए कोई दस्ता जा रहा है फरमाया है अल्लाह के रसूल मैं इस राह में चला जाऊं तो और अगर मर जाऊं तो क्या मिलेगा आप अलसला सलाम ने फरमाया जन्नत तेरा मुकाम होगा अंदाजा उस दस्ते में गया शहीद हो गया वो अल्लाह अभी उसने ना एक नमाज पढ़ी थी ना रोजा रखा ना उसने सकात दी ना हज हज किया उसने कितनी नीयत साले थी उसकी ना उसके बगैर अल्लाह के रसूल ने उसे वादा किया था जन्नत का अल्लाह ने जन्नत दे दी उसको तो यही थोड़े थोड़े की दावत है कि मैं और आज आज ये सोच लें कि हमें अपनी जिंदगी बदलनी है अपना वतन बदलना है अपना मुआरा बदलना है आहिस्ता आहिस्ता ये तब्दीली आएगी ये जो आज हम हर तरफ गंदगी फैली देख रहे हैं ये रूहानी गंदगी भी जिसमानी गंदगी भी और तबाही और फिजिकल गंदगी भी इसे बहुत टाइम लगा है आहिस्ता आहिस्ता हम इस मुकाम पर पहुंचे हैं इसकी सफाई भी इसी तरह होगी कि मैं और आप पहला कदम उठाएं। बनाया है चिड़ियों ने जो घोंसला तो एक एक तिनका इकट्ठा किया मुझे और आपको भी आज ये सोच लेना है कि भलाई का पहला तिनका आज रखेंगे सच में आज से बोलना शुरू कर दूंगा मैं कभी झूठ नहीं बोलूंगा किसी का हक नहीं मारूंगा हमेशा सच बात कहूंगा मैं ही आप ही एक हुक्मरान भी हैं एक जज भी हैं एक मतमदन शहरी भी हैं एक अल्लाह के रसूल सलाम के उम्मती भी हैं अल्लाह के एक बंदे भी हैं मेरा यही पैगाम है मेरे लिए अपने लिए कि मुझे और आपको आहिस्ता आहिस्ता भलाई की तरफ पहला कदम उठा लें इन श्ला तला नीयत करके ये गंदगी के सारे ढेर साफ़ हो जाएंगे ममालमलाकुम वरह वबरकू